أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طير نبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول صدق الله العظيم. یہ سورہ فیل ہے. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ میں تھے, یعنی اسی مکہ معظمہ میں, تو یہ سورت نازل ہوئی, اور یہ سورت مکی ہے, اور اس میں اللہ پاک بیت اللہ کی عظمت بیان فرمایا ہے کہ کعبۃ اللہ جو دنیا کا مرکز ہے, جس کو اللہ پاک سورہ آل عمران میں بیان فرمایا ہے, انا اول بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارک وہدى للعالمین. یہ جو مکہ ہے تمام عالمین کا ہدایت کا مرکز ہے, اور مکے کا نام اس آیت میں بکہ کہا گیا ہے. بکے کے معنی ہوتے دشمن کا خود آپ مقابلہ کرنے والا. ابتدا سے اس گھر کو اللہ پاک جو قائم کیا ہے, آج تک کوئی دشمن اس کو مسمار نہیں کر سکا. مکے کا جو دشمن ہے, جو بھی یہاں پر آباد ہوئے وہ مکے کے چاہنے والے ہی یہاں پر آباد ہوئے, اور لوگ اگر شرک میں مبتلا تھے تب بھی ان کے دل میں مکہ کی محبت اور عظمت اور یہاں کی عقیدت ان کے دلوں میں بھری ہوئی تھی. اس لیے عرب دور جہالت میں بھی اس بیت اللہ کی بہت قدر کرنے والے تھے, اور آج بھی ہیں الحمدللہ. حضرت صاحب قبل عالم فرماتے ہیں, یہ ہے وہ قوم جوان مرد و جوہر والی جن کی تعریف میں لیلاف کا سورہ آیا. یعنی یہ علم ترا کیف فعل ربک بأصحاب الفیل اس سے لگا ہوا ہی دوسرا سورہ ہے, لیلاف قریش لیلافہم رحلت الشتاء والصیف, الفت ڈالی ہم نے قریش کے دل میں. تو یعنی ان کے دلوں میں کعبۃ اللہ کے متعلق اللہ کی ڈالی ہوئی محبت ہے. آج آپ ہم دیکھتے ہیں کہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ زیارت کے لیے, حج کے لیے, عمرے کے لیے یہاں پر آتے ہیں, لیکن یہاں کے خدمت کرنے والوں میں کسی چیز کی کمی نہیں نظر آتی. لاکھوں لوگوں کا انتظام یہاں کے لوگ حرمین شریفین میں کرتے ہیں. تو یہ اللہ کی ڈالی ہوئی محبت ہے, ورنہ انسان ہمیشہ متواتر اس خدمت کو اپنے دل میں, خدمت کے جذبے کو باقی رکھنا بہت ہی محال ہے. تو بہرحال اس سورے میں اللہ پاک بیان فرما رہے کہ الم ترا کیف فعل ربک بأصحاب الفیل, کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ ہم نے فیل والوں کا کیا حل کیا. مولانا ابوالکلام غازی عبد الغنی صاحب مبلغ اسلام اس میں ایک نقطہ بیان فرمائے کہ الم ترا کیف فعل, یہ ترا جو ہے وہ مخاطب کا صیغہ ہے, ضمیر مخاطب ہے الم ترا. حالانکہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے 50 دن یا 60 دن, زیادہ تر 50 دن قبل کا یہ واقعہ ہے, روایتوں میں الگ الگ ہیں. تو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبعوث ہونے سے پہلے یہ واقعہ جب گزرا ہے, تو عموماً جو پہلے ہوئی چیز ہے وہ سنی جاتی, دیکھی نہیں جاتی. تو یہاں پر علم تسما کیف فعل ربک بأصحاب الفیل ہونا چاہیے تھا, لیکن علم ترا فرمایا اللہ تعالیٰ. تو
इसमें एक ख़ास नुक्ता यह है कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूहानी नज़र इस वाक़े को देख रही थी, क्योंकि पहले जो होते वो अमूमन सुने जाते, देखने में तो नहीं आता। लेकिन अल्लाह ताला सवाल कर रहा है कि अलम तरा, क्या आपने नहीं देखा? ये होना चाहिए थे कि क्या आपने नहीं सुना कि फील वालों का हमने क्या अंजाम किया। तो बहरहाल हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े अजल से आप रहबर का दुनिया की रहबरी करने वाले, ख़ासकर अंबिया अलैहिस्सलाम की रहबरी के लिए हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खिज़र की सूरत में आते रहे। हज़रत साहब आलम फरमाते हैं, खिज़र के लफ्ज़ से ही उसका पता चलता है कौन है खिज़र, वही गुंबद खिज़रा वाला, यानि गुंबद खिज़रा वाले हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। और एक जगह हज़रत साहब आलम फरमाते हैं, आप हादी रहे हर वक्त नबी मुरसल के, रुश्द देने का रहा अजली व अबदी अहदा, यानि रुश्द का अजली व अबदी अहदा है आपका, और आप हादी रहे हर वक्त नबी मुरसल के, यानि हमेशा आप रुश्द हिदायत का सामान करने के लिए अम्बिया अलैहिस्सलाम की रहबरी करते रहे। तो बहरहाल यहाँ पर हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह पाक मुखातिब होकर फरमा रखे, अलम तरा कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील, कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपने नहीं देखा कि हमने फ़ील वालों का क्या अंजाम किया है? तो ये जो असहाब फ़ील है, इस मक्के को ढाने के लिए यमन का एक बादशाह था, बल्कि उसका गवर्नर था, अबरहा उसका नाम था। तो वो इस काबतुल्लाह की अज़मत को देख कर वो ये चाहता था कि ईसाई मज़हब की तरफ लोग रागिब हो, और यहाँ पर काबतुल्लाह की तरफ इनका जो है ख़याल या मतवज्जो ना हो। इस वजह से यहाँ पर आके देखने के बाद हरम शरीफ में के लोग जो है लाखों की, उस वक्त हज़ारों की तादाद में लोग आ रहे हैं और तवाफ़ कर रहे हैं, और यहाँ पर एक अजीब जो है ना रूहानी मंज़र है, वो देखने के बाद उसको जज्बा है कि मैं जो है एक ऐसा यमन में चर्च जो है क़ायम करूँगा, और इससे भी बेहतर वहाँ पर चर्च जो है ना मैं बनाऊँगा, सारे लोगों को उधर जो है मैं तवज्जो करूँगा। वो इरादे से ने सना में, यानी यमन में जो है मकाम है सना, वहाँ पर एक चर्च बनाया। चर्च बनाने के बाद में अब बहुत हसीन खूबसूरत बाज़ार वगैरह सब लगा, लेकिन लोग जो है ना वहाँ पर जा रहे नहीं। तो उसने जो है बहुत कोशिश किया लोगों को उधर जो है मतवज्जो करने की, रागिब करने की, लेकिन जो अल्लाह का घर है वो खुद ब खुद लोगों को जो है अपनी तरफ खींचता है, कशिश है उसके अंदर। आप देखिए कि जब से ये क़ायम हुआ है काबतुल्ला, बराबर इसका तवाफ़ जो है ना आज तक जारी है, 24 घंटे इसका तवाफ़ जो है चलता रहता, और इसके ज़ियारत के लिए दुनिया की सारी जो है मखलूक, तमाम जो है ना इंसान इस तरफ खींचे खींचे चले आते। दुनिया में ऐसी कोई इबादत नहीं है, इबादतगाह नहीं है, इस कसरत से जो है ना लोग इस तरह जो है इकट्ठा होकर, और सारे एक जो है ज़बान और एक लिबास और एक जो है ना आवाज़ पर, यानी हरकत करना नमाज की हालत में, के लाखों की तादाद में लोग एक इमाम के पीछे नमाज़ पढ़ते हैं, चाहे शिया हो, सुन्नी हो, तबलीगी हो, अहले हदीस हो, चकड़ाली हो, देवबंदी हो या बरेलवी हो, तमाम मकतब फ़िक्र के लोग काबतुल्ला में आकर एक होते। इसीलिए अल्लाह पाक जो कुरान करीम में फरमाया कि हुदल्लिल आलमीन, ये तमाम आलमीन के हिदायत का मरकज़ है। तो ये हिदायत आँखों से सारी दुनिया देख रही है इसको, कि किस तरह जो है ये हिदायत का मरकज़ है, और जो यहाँ पर आता है वो जो है उसके दिल पर ऐसा असर हो जाता कि वो मुतासिर हो जाते हैं बैतुल्ला से। तो बहरहाल वो चाहता था कि यहाँ के तकद्दस को जो है ना बर्खास्त करे, और अपने जो है ना चर्च को या ईसाई मज़हब को बढ़ा दे। लेकिन अरब कभी भी जो है बैतुल्ला से ज़्यादा मोहब्बत किसी भी इससे इबादतगाह से नहीं करते थे, तो वहाँ पर मतवज्जो नहीं है। यहाँ तक कि तारीख़ में आता है कि एक अरब जाकर वहाँ पर जो है गलाजत किया उसमें, और उससे जो है उसको बहुत चिढ़ पैदा हो गई कि हमारे इस जो है ना चर्च की ये लोग बेहरमती करें। वो इसलिए कि ये काबतुल्लाह के मुकाबले में बनाया गया है, इस वजह से वो जो है अरब को, अरबों को बहुत बड़ी नफ़रत थी, क्योंकि अल्लाह पाक का ये तौहीद का मरकज़ है,
इसके मुकाबले में कोई घर नहीं आ सकता। इसलिए हजरत साहब कबल आलम फरमाते हैं कि ये गीरतुल्ला बराए बैतुल्ला, गीरतुल्ला बराए बैतुल्ला। हम यहाँ पर अब हरम शरीफ में आए तो अब नशातुल उखरा लेके आए, तो मैं नई किताब पर आए दूसरे दिन कि ये किताब में क्या निकलता, बल्कि मैं खोला किताब नशातुल उखरा, खोला तो उसमें गीरतुल्ला बराए बैतुल्ला का मजमून निकला। तो वो मैं पूरा बैठ के पढ़ा यहाँ पर। तो यानी काबतुल्ला की ऐसी गीरत है, हज़रत साहब कबल आलम हुबली के मैदान में भी ये अजमत काबा बयान फरमाए कि दुनिया के हर जो बुतखाने बने हुए हैं वो इंसानों ने उसको तोड़ दिए, लेकिन काबतुल्ला की ऐसी गीरत है कि एक ईंट भी जो है ना इसकी हिला नहीं सके। बड़े बड़े दुश्मन आज भी दुनिया में सुपर पावर ताकत है, लेकिन काबतुल्ला को कोई भी धक्का नहीं लगा सकता। यानी मतलब यहाँ पर तोड़ने के इरादे से, बद इरादे से अगर आएगा तो अलम यजल कैदहुम फी तजलील, उनका जो कैद है यानी जो भी मकारी करके यहाँ पर इस हरम में आएंगे वो जो है नीस्त नाबूद हो जाएंगे। अल्लाह ताला उनकी जो मकारी है वो उनके गले में डाल देगा, वो खुद जो है ना अपने पैर पर आप कुल्हाड़ी मारकर जो है तबाह बर्बाद हो जाएंगे। तो ऐसी जो है गीरत है अल्लाह को कि इसके मुकाबले में कोई मकान यानी ये काबतुल्ला कुछ भी नहीं है। हमारा जो है ये जो जो भी वहाँ पर शहर बनाए या कोई इमारत बनाए तो अल्लाह उसको तबाह बर्बाद कर देता। तो इस तरह बहुत से ऐसे वाकयात दुनिया में हुए कि ख़ासकर जो है हज़रत साहब ने तस्करा किए कि अब्दुल्ला तिमापुरी, तिमापुर में जो है एक मस्जिद बनाए और मस्जिद का नाम मक्का मस्जिद रखे, मक्का मस्जिद रख के जो है उसको जो है अपने आप को नबी साबित किया, यानी नबी पेश करने की कोशिश किया। फिर उसके बाद सफा मरवा पहाड़ा बना के लोगों को जो है इस तरफ बुलाए, लेकिन चंद दिन के अंदर वो जो है पूरा उसकी जमात तितर बितर हो गई, उसकी किताबें जो है ना सब रद्दी का जो है वो हो गई, रद्दी में पड़ गई, कोई आज उसकी किताब पढ़ने वाला नहीं है। और जो सफा मरवा बनाया था वो तबाह हो गया। दूसरे गैरों के पुलिस एक्शन, जबकि मिलिट्री एक्शन हुआ, वो एक्शन में जो है वो गैरों के हवाले हो गया। और जब अब्दुल्ला तिमापुरी, क्योंकि ये पुलिस एक्शन से पहले जो है ना मर गया था, तो खबर खोद कर उसकी हड्डियां तक निकाल के जलवा दिए लोग। हज़रत साहब ने फरमाया कि गीरतुल्ला अल्लाह की जो है बैतुल्ला की गीरत ऐसी है कि अगर उसके मुकाबले वो ये बयान ये करता था कि हज को जाने की क्या ज़रूरत है, अब यहीं पर जो है ना ये सिंधी का झाड़ वो है, शैतान है, इसको कंकरियां मारो, और ये दो पहाड़ों के बीच में जो इलाका है ये सफा मरवा का इलाका है, यहाँ पर सही करो। तो खुद भी सही किया, दूसरों को अपने मुरीदों को ये किया, लेकिन आज क्या है कोई नाम निशान बाकी नहीं है। तो इसी तरह दूसरे जितने भी दुनिया के अंदर काबतुल्ला के मुकाबले में अपने जो है ना इमारतों को जब फौकियत दिए तो अल्लाह ताला ने इसे नाबूद किया। और ये अमन का घर है, अल्लाह ताला फरमाते कि वमन दखल कान आमिना, जहाँ यहाँ पर जो अगर कोई दाखिल हुआ तो अमन में आ गया, और अमन का जो है ना घर है ये। और इसी को संस्कृत में शास्त्र में तक के ये लिखा हुआ है कि शंभल ग्राम मुख्यस्य ब्राह्मण से महात्मा नहा। संभल ग्राम के माने होते कि हर अजाब से और हर जो है ना तशद्दुस से, जंग जिदाल से बचा हुआ शहर, यहाँ पर जो है अल्लाह ताला इसकी हिफाजत करने वाला है। तो बहरहाल ये अब्रहा का जो इरादा था वो अरबों की जो है ना ये उनको अरब के इस काबतुल्ला के मुकाबले में आने देना नहीं चाहते थे, तो इस वजह से वहाँ पर वो गिलाजत करने की वजह से वो छिड़ गया। उसके बाद फौज लेकर यहाँ पर आया मीना के मकाम पर, मीना और मुज़दलिफा के दरमियान जो मकाम है पहाड़े हैं, वहाँ पर लाकर फौज को खड़ा किया। और वह उसके बाद में वो ऐलान किया, मतलब कि मैं तुम्हारे काबे को तोड़ने वाला हूँ, तुम जो है ना कंप्रोमाइज़ कर रहे या मेरे से लड़ने के लिए आ रहे। तो अरब लोग, क्योंकि वो हाथी नहीं देखे थे, ये हाथी जो है वो यमन सर्द इलाका है, हाथी सर्द इलाके में रहता, गर्म इलाके में हाथी वगैरह नहीं रह सकते, तो ये यहाँ पर हाथियों को देखे थे नहीं कभी। जब वो लोग यहाँ के अरब लोग जब मुज़दलिफा के मकाम पर गए कि हाथियों का झुंड जो है ना खड़ा हुआ है, तो जंग के लिए फौज आई हुई है, तो ये लोग देखकर जो है वो थोड़ा सा घबरा गए कि नए जानवर, हैकल जैसा, पहाड़ जैसे जानवर हैं। तो हज़रत वो अब्दुल मुत्तलिब जो थे हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा, आप जो है ना यहाँ के लोगों को बोले अगर आप लोग अगर इससे मुकाबला नहीं करते तो चले जाओ, अपनी जान बचा लो, अल्लाह जो है इस घर का निगेबान है, क्योंकि ये घर अल्लाह का है और इसकी हिफाजत करने वाला भी अल्लाह अल्लाह ही है।
तो उसके बाद में लोग अपने अपने तरफ जो है ना चले गए जान बचाने के लिए पहाड़ों में। और अब्दुल मतलब जब वहाँ पर उनके कुछ ऊँट जो है ना वो गुम हो गए थे, वहाँ जाकर जब ऊँट ढूंढने लगे अब्रहा से मिले, मिलने के बाद में जो है वो ये समझा कि कुछ सुलह करने के लिए आए, लेकिन आप बोले कि मेरे ऊँट गुम हो गए। तो बोला कि क्या तुम जो है ना ऊँट के लिए फिर रहे, हम तुम्हारे घर को तोड़ने के लिए आए। तो हजरत अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं कि फरमाते हैं कि यह घर अल्लाह का है, अल्लाह उसकी हिफाजत करने वाला है, ऊँट चूँकि मेरे है इस वास्ते मैं ऊँट जो है ना तलाश करने के लिए आया। तो वो जो पकड़ लिए थे वो लोग छोड़ दिए ऊँटों को, और ये समझे कि अब ये लोग भी मुकाबले में आने वाले नहीं हैं, आसानी से हम जाकर उस जो है ना बैतुल्ला को मिसमार कर सकते हैं। तो जैसा ही वो इरादा करके आगे बढ़ने लगा, उन्हें जो ऊँट पे बैठा हुआ था उस ऊँट का नाम था महमूद, और वो आगे बढ़ाने की कोशिश किया कि हरम की तरफ यानी काबतुल्ला की तरफ, तो वो ऊँट बढ़ रहा है, ऊँट आगे ऊँट जो है आगे कदम बढ़ा रहे हैं, तो इतना मारे इतना कोशिश करे इसके बावजूद भी वो ऊँट जो है ना बैठ जा रहे मगर काबतुल्ला की तरफ आने के लिए तैयार नहीं। तो परेशान हो गया, और जब यमन की तरफ मोड़ देते हैं उनका रुख जो है ना पलटा देते हैं तो वो दौड़ने लगते हैं, और जब हरम की तरफ ये करते तो आगे नहीं बढ़ते थे। बड़ी मुश्किल से वो कोशिश करने लगे, आखिर में जो है मज़ाहमत करने के बावजूद भी वो जानवर आगे नहीं बढ़ रहे। तो उसके बाद अचानक उनके अंदर एक ऐसी वबा पैदा हो गई कि अल्लाह ताला फरमा रहा है कि तैरन अबाबिल, अबाबिल जो है ना एक वबा, एक बला, एक बीमारी है जो परिंदों की शक्ल में अल्लाह ताला जो है ना नाजिल किया, और जो है वो परिंदे उनकी जो है पत्थर पत्थर मारते थे, और उनका गोश्त जो है ना वो जो जानवर थे जो मरे गिद्ध ऐसे जानवर आके नोचते थे निचोड़ते थे। तो हालांकि बिल्कुल खरीब यहाँ से मुज़दलिफ़ा है और जो मुज़दलिफ़ा और मिना का मैदान, लेकिन अल्लाह ताला काबतुल्ला में दाखिल होने नहीं दिया, और वहाँ पर ऐसी बला लाकर उनको जो है वहाँ से तबाह बर्बाद किया। तो कस्फ़े माकुल जैसे लकड़ी में अगर कीड़ लग जाए तो पूरी भूसा भूसा हो जाती, ऊपर से लकड़ी जो है ना नज़र आती लेकिन अंदर से पूरी जो है ना उसके अंदर बूरा बन जाती, भूसा बन जाती, उसमें कोई ताकत बाकी नहीं रहती। ऐसा अब्राह की फ़ौज का अल्लाह ताला कर दिया। और एक जो है कौम तुब्बा करके थे, कौम तुब्बा जो है ये तकरीबन हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से 1,000 साल पहले का वाक़िया, ये भी यमन का ही बादशाह था। ये भी जो है यहाँ पर काबतुल्ला की तरफ आया, आने के बाद देखा कि वो जिस शहर में जाता था लोग उसकी बहुत जो है ना ताज़ीम करते थे, और क्योंकि लाखों की फ़ौज लेकर आया था वो जा रहा था, तो लोग जो है ना उसके मुती हो जाते थे, छोटे छोटे मुल्कों को अपने मातहत कर लेता था। जब यहाँ पर आया हरम के करीब तो कोई भी उसकी ताज़ीम तकरीम करने वाले नहीं, ना कोई उसके इस्तकबाल के लिए, तो वो चिढ़ गया। उसके बाद में कहने लगा कि ये क्या बात है, यहाँ के लोग जो है ना हमारा कोई इस्तकबाल नहीं कर रहे, हमारी कोई मेहमान नवाजी नहीं कर रहे। तो कुछ लोग बोले कि ये यहाँ पर जो बैतुल्ला है वो जो बैतुल्ला के जो खादिम हैं वो अपने आप को जो है बरतर समझते हैं, और वो जो बैतुल्ला है उससे बढ़कर किसी जो है शहर को और किसी जो है ना सल्तनत को बरतर नहीं समझते। तो उसने इरादा किया ऐसा, तो मैं जो है इसके जो है ये शहर में इस बैतुल्ला को तोड़ दूंगा और यहाँ के लोगों को कत्ल कर दूंगा, और मैं जो है इसको अपनी सल्तनत में शामिल कर लूँगा। तो वो जैसे ही इरादा किया तो उसकी नाक से और जो है ना मुंह से बदबूदार जो है ना वो पीप की तरह जो है ना ये निकलने लगा, खून निकल रहा फिर पीप निकल रहा। तो इस तरह वो परेशान हो गया और इलाज कराए बहुत से जो है ना, क्योंकि उसके साथ में हकीम थे इलाज मालिश करने वाले, वो सब कर रहे हैं तो कुछ भी इफाक़ा नहीं हो रहा। आखिर में एक तजुर्बेकार बुज़ुर्ग थे, उन्होंने देख के बोले कि ये बादशाह सलामत ये मर्ज़ तो आसमानी है और इलाज जो है ना ज़मीनी हो रहा है, आप अगर कोई बद इरादा किए हैं तो आप तौबा कीजिए, उसी से ये जो है आपकी बीमारी शफा होने वाली है, वरना हमें कोई समझ में नहीं आ रहा कि किस तरह आपका जो है ना इलाज करें। तो उसके बाद में उसने जो इरादा किया था कि मैं काबतुल्ला को मिसमार करूँगा और यहाँ के लोगों को मारूंगा, कत्ल करूँगा और अपना रोब जमाऊँगा, तो जैसा वो इरादा बदल दिया इसके बाद फ़ौरन वो जो है ना खून बहना और जो गंदा जो मवाद था वो बहना बंद हो गया। बंद होने के बाद में उसको बहुत अकीदत पैदा हुई, अकीदत पैदा होने के बाद वो कहने लगा कि मैं ज़रूर जो है ना इस घर की ज़ियारत करूँगा। तो फिर जब यहाँ पर
بیت اللہ کی زیارت کیے اور اس نے سب سے پہلی مرتبہ جو غلاف ہے غلاف کعبہ، تو وہ تبہ جو ہے اپنے جو ہے ریشمی غلاف جو ہے نا، پہلے غلاف نہیں ہوتا تھا کعبۃ اللہ کو، ایسی دیوار جو ہے نا کھڑی ہوئی تھی، اینٹوں کی دیوار تھی پتھروں کی، تو اس نے جو ہے یہ غلاف اڑا. پھر اس کے بعد ساتھ ساتھ جڑے جو حرمین حرم حرم شریف کے جو خادم تھے ان کو جو ہے نا ساتھ ساتھ جوڑے ریشمی لباس، اور ان کو جو ہے یہاں کے اشرفیاں مطلب یہاں کے اعتبار سے دینار کہیے کہ یہ دینار جو ہے نا وغیرہ ان کو یہ کرنا ریال، آج ریال کریں، تو وہ جو ہے نا 700 جو ہے نا وہ پیسے وغیرہ دے کے ان کی جو ہے نا مہمان وہ مطلب جو ہے نا تعظیم اور تکریم کیے. تو بہرحال یہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کے واقعات ہیں کہ کعبۃ اللہ خود جو ہے نا اپنے دشمنوں کا مقابلہ کرنے والا ہے، اور اس کا نگہبان اللہ کس طرح ہے وہ دکھا رہا ہے، یا تو وہ جھک کر متی ہو جائے یا تو اگر پوری دشمنی سے آیا تو وہ تباہ و برباد ہو جائے. دو طریقے سے جو ہے کعبۃ اللہ اپنے جو ہے متی بنا لیتا، اگر وہ متی ہونے کے لیے تیار نہیں ہے تو ان کو جو ہے نا تباہ و برباد کر دیتا. تو یہ اللہ تعالیٰ کا ایسا جو ہے روحانی مرکز ہے، اس کے مقابلے میں دنیا کی کوئی عبادت گاہ نہیں آتی. جتنے بھی آپ ہندوستان کے اندر بھی دیکھیں گے کہ رامیشورم ہے اور جو ہے نا متھرا ہے اور کاشی کی مندر ہے اور اسی طرح سومناتھ کی مندر ہے، یہ دشمن آ کے بادشاہ یا حکمران جو ہے نا اس کو توڑ دیے، لیکن کعبۃ اللہ کی تاریخ میں کوئی نہیں بتا سکتے کہ دشمن آ کے کعبۃ اللہ کو جو ہے نا کوئی اینٹ بھی جو ہے نا اس کی ہلا سکے. تو بہرحال اس میں ایک بہت بڑی حقیقت جو اللہ پاک بیان فرمایا، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے وقت یہ سورہ نازل ہوا جب کہ مکے کے لوگ خود جو ہے نا حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف تھے. تو اللہ تعالیٰ یہ بتا رہا ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم ایک مٹی اور پتھر سے بنے ہوئے مکان کو، عمارت کو جو اللہ کی نسبت لگی ہے، اس کو ہم جو ہے نا دنیا کی ایسی بڑی بڑی طاقتیں بھی یہاں پر آئے تو ہم اس کو نیست و نابود کر دیتے ہیں، اور آپ خاتم النبیین بن کر آئے، آخری نبی بن کر آئے، دین اسلام لے کے آئے، جامع الانبیاء بن کر آئے، امام الانبیاء بن کر آئے، آپ کی دشمنی کرنے والوں کو کیا اللہ تعالیٰ کامیاب کرے گا؟ کیا اللہ تعالیٰ جو ہے نا ان کے عزائم کو پورا ہونے دے گا؟ یہ جو ہے اللہ تعالیٰ تسلی دے رہا ہے کہ الم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. میں فیل سے مراد جو ہے جیسے وہ ہاتھی بڑے بڑے ہیکل جانور لے کے آئے تھے، آج ہاتھی سے مراد یہ بڑی بڑی سپر پاور طاقتیں ہیں جو ہے اسلام کو مٹانے کے لیے، مسلمانوں کو مٹانے کے لیے، اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کو جو ہے ختم کرنے کے لیے دنیا بھر میں سازشیں ہو رہے. اور اس وقت پہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جبکہ صحابہ اکرام کم تعداد میں تھے، ابتدا میں جو ہے نا 2, 5, 10، اس کے بعد میں بہت سے 40 جو ہے نا صحابہ ہوئے، اس کے بعد جب ہجرت کرے تو 100 سے زیادہ صحابہ نہیں تھے. 13 سال کی جو ہے سخت جو ہے نا تبلیغ کرنے کے بعد حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مختصر جو ہے لوگ، اس میں بھی غربا اور جو ہے نا غریبوں کی تعداد زیادہ تھی ایسے عالم میں کہ لوگ یہ گمان نہیں کر سکتے تھے کہ یہ لوگ جو ہے نا کامیاب ہوں گے، مکے پر ان کی حکومت ہوگی، مدینے پر ان کی حکومت ہوگی، تمام روئے عرب پر، بلکہ ساری دنیا میں یہ لوگ چھا جائیں گے، کہ اس وقت کوئی گمان نہیں کر سکتے تھے. یہاں تک کہ جب ابو جہل جب حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حرم میں آئے چند صحابہ کے ساتھ نماز پڑھنے کے لیے جب کھڑے ہو گئے تو وہ جو ہے نا ڈھکیل کے وہاں سے بھگا دیا اس حرم شریف میں. اس کے بعد جو ہے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ اکرام کو مارنے کے لیے جب وہ لوگ بولے کہ یہ لوگ 1, 2, 3, 8, 40 ہو گئے، اب جو ہے نا یہ لوگ پورے عرب میں چھا جائیں گے، اس وجہ سے ہم ان کو مار دیتے ہیں، قتل کر دیتے ہیں. تو جیسا ہی وہ ابو جہل جو ہے نا کہہ رہا تھا تو ابو سفیان بولے کہ یہ غریب کم تعداد کے لوگ 40 لوگ، ان کو اگر ہم ماریں گے تو ہماری جو بہادری ہے اس کو لوگ جو ہے نا تہمت لگائیں گے کہ یہ لوگ جو ہے نا کمزور غریبوں کو 30, 40 لوگوں کو مارے، یہ ہماری بے عزتی کی بات ہے، چھوڑ دو، اگر بڑے ہو زیادہ اگر تعداد میں ہو تو جب دیکھ لیں گے. تو بہرحال اس طرح جو ہے ان کی آنکھوں پہ پردہ ڈالا اللہ تعالیٰ. تو یہی نتیجہ ہوا کہ جب اللہ تعالیٰ جو ہے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور صحابہ اکرام کو بچانے کے لیے تحیہ کر دیا ہے اپنا، تحیہ تو ہم یوم یلقونہ سلام، کہ اللہ نے جو ہے نا ان کی سلامتی کا تحیہ کیا ہے. تو اس کے بعد جب ہجرت ہوئی یہاں سے تو غار ثور، جس میں جو ہے یہاں سے بالکل قریب ہے غار ثور جو ہے، اس میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اتنا بلند پہاڑ ہے کہ 5000 سطح سمندر سے 5000 فٹ سے زیادہ جو ہے نا اونچا ہے، اتنی اونچائی پہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس غار میں جا کر جو ہے
3 दिन तक जो है ना उस गार में आप जो है ना बैठे हुए पनाह लिए, तो दुश्मन वहां तक पहुंचे, पहुंचने के बावजूद भी जो है उनके आंखों पे अल्लाह ताला पर्दा डाला। हजरत साहब खुल्ला आलम फरमाते हैं, बैल का गार है और मकड़ी का जाला पर्दा, दौरे नाजुक में है अल्लाह बचाने वाला। ये हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बचाने का इतना बड़ा मौजजा है अल्लाह ताला। कुरान करीम में फरमाया कि सानी सना निजमा फिल गार या साहिब ही ला तहजन इन अल्लाह माना, के या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप जो है ना मत डरिए कि अल्लाह आपके साथ है। तो अल्लाह किस तरह सा, जबकि दुश्मनों के पैर नजर, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला फरमा रहे हैं कि अर्ज कर रहे हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, या रसूलल्लाह दुश्मन बिल्कुल करीब आ गए गार के, उनके पैर जो है ना गार के सामने नजर आ रहे हैं। लेकिन हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ला तहजन मत डरिए, इन अल्लाह माना, अल्लाह हमारे साथ है। तो इतने खतरनाक जो है ना पोजिशन में अल्लाह ताला बचा कर हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को महफूज रखा और सहाबा इकराम को महफूज रखा, दुश्मनों से जो है यानी नुकसान पहुंचने यानी इस्लाम को खत्म होने नहीं दिया। इस्लाम की हिफाजत खुद अल्लाह के जिम्मे है। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहुल हाफिज़ुन, इस जो है इस्लाम की, कुरान की और हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत हम करने वाले हैं। कोई इंसान जो है हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की या काबतुल्लाह की या इस्लाम की या मुसलमानों की हिफाजत करने का जो है ना दारोगा नहीं है। ये कुछ जो है सिर्फ इंतजामी तौर पर अपने तौर पर इंतजाम कर ले रहे हैं, लेकिन हकीकत में इसका जो है मुहाफिज अल्लाह रब्बुल आलमीन है। इस घर को कोई जो है ना मिटा सकता ना, इस उम्मत मुस्लिमा को कोई मिटा सकता ना, इस नबी की शान को जो है ना कोई दुनिया में मिटा सकता। तोहमतें लगाने वाले बहुत है, बहुत से लोग जो है ना इस्लाम को तोहमतें लगा रहे, बदनाम कर रहे हैं, लेकिन इस्लाम उतनी ही जो है ना स्पीड से दुनिया में फैल रहा है। तो बहरहाल ये तसल्ली है अल्लाह पाक हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे रहा था कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जबकि आप जो है ना नबी ने बनकर आए नहीं थे, दुनिया में पैदा नहीं हुए थे, उस वक्त जो है ना इस घर की हमने इस तरह हिफाजत किए कि परिंदों को जो है ना फौज बनाकर, आसमानी फौज बनाकर इनको जो है ना तबाह बर्बाद किया और हरम को महफूज रखा। आप जबकि जो है काबतुल्लाह के, आप जो है दुनिया में सारी इंसानियत को झुकाने वाले हैं, आपको जो है ना किस तरह इनके दुश्मनों से और इनकी जो है ना बंदर भपकियों से किस तरह आपको जो है ना अल्लाह ताला छोड़ सकता है। मावद्दा का रब को माखला, अल्लाह ने आपको नहीं छोड़ा, ना आपसे नाराज हुआ, बल्कि आज से ही अल्लाह का दिन दुनिया में गालिब आने वाला है। तो यह तसली दे रहा था अल्लाह ताला हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि ये दुश्मन तुम्हारा कुछ बिगाड़ नहीं सकते। बल्लग मा अंज़ला इलैक मिन रब्बिक व इल्लम तफ़अल फ़मा बल्लगता रिसालतहु वल्लाहु यासिमुक मिनन नास, अल्लाह आपके जान की हिफाजत करने वाला है। जब यह आयत नाजिल हुई तो हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा से फरमाते हैं कि तुम जो है ना मेरी पैरा देना छोड़ दो, अल्लाह जो है ना मेरा जिम्मेदारी लिया है और अल्लाह मेरा महाफिज है। तो बहरहाल आज भी मुसलमानों को इस जो है इस्लाम के मौजज़े को देखकर, जो अल्लाह ताला जो है काबतुल्लाह के से जो है वसीले से जो हिफाजत किया, जो हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत करने का जो वादा किया इसमें, उससे जो है मुसलमानों को सबक लेना चाहिए कि हमारा महाफिज अल्लाह तबारक व ताला है। दुनिया कितना ही इस्लाम को बदनाम करे और कितना ही मुसलमानों से दुश्मनी करे, वो जो है नीस्त नाबूद होने वाले हैं और इस्लाम गालिब होने वाला है। इस्लाम की फितरत में कुदरत ने लचक दी है, उतना ही ये उभरेगा जितना के दबा देंगे। इस्लाम को हर दौर में जहां जहां तक आप देखिए, इस्लाम को जितना दबाएगा उतना जो है ना तेजी से इस्लाम फैला। खुद मक्के में, यहां पर मक्के की सरजमीन पर जितनी जो है ना दुश्मनी करे वो लोग, पूरे मक्के को अल्लाह ताला सबसे पहले मुसलमान किया। मक्का जो है ना फतह हो गया रमजान के महीने में, 20 रमजान को जो है ना मक्का फतह हुआ। कितने जंगे लड़े, जंगे बदर हुई, जंगे उहद हुई, जंगे खंदक हुई, इतने बड़े बड़े जंगे लड़े और जो जिसमें कई सहाबा शहीद हुए, और उसके बावजूद भी अल्लाह ताला इस्लाम को ऐसी ताकत बख्शा कि जो है रमजान के मुबारक महीने में मक्का फतह हुआ और हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम का झंडा जो है ना बुलंद फरमाए। वो जो है जो इस्लाम का पहला झंडा लगा तो वो भी जन्नतुल मौला के बिल्कुल करीब में, वहाँ पर मस्जिद है हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ पर झंडा नसब किए थे इस फतेह मक्का के मौके पर। तो ये जो है मक्का फतह हुआ, फिर उसके बाद पूरे अरबस्तान को हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम से मामूर किए। फिर उसके बाद सुपर पावर ताकत जो ईरान की थी, ईरान जो है ना ये दावा करता था कि ये अरब के जो है बदवी लोग क्या मेरा हमारा मुकाबला कर सकेंगे, हम तो जो है ना बहुत बड़ी ताकत रखने वाले हैं,
लेकिन हजरत उमर रजी अल्लाह तआला के दौर खिलाफत में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से विसाल के जो है ना 3-4 साल के अंदर ही जो है ईरान पूरा फतह हो गया। ईरान पर इस्लाम का जो है ना परचम लहराया, और ईरान के बाद तुर्किस्तान जो सबसे बड़ी जो है ना ताकत माने जाए, अपने आप को बोल्ड पीपल ऑफ तुर्क बोलते थे कि हम सबसे बहादुर है, तुर्किस्तान को जो है ना इस्लाम में लेके आए, इस्लाम में दाखिल करे। इस्लाम जो जो दुश्मनी करने वाले थे वो जो है इस्लाम के दायरे में। फिर उसके बाद में मिस्र में, लेबनान में, पूरे जो है ना मुल्क शाम जो सबसे बड़ा जो है ना ताकतवर इलाका माना जाता था मुल्क शाम में, और जो है ना रोम, रोम जहाँ पर ईसाइयों की जो है ना सबसे बड़ी हुकूमत थी, वो रोम जैसी सल्तनत को इस्लाम की जो है ना दामन में आना पड़ा। अफगानिस्तान जो सबसे बहादुर जो है ना दुनिया में माने जाने वाले और अपने आप को जो है ना लड़ाकू कहने वाले, वैसे जो है ना बहादुर कौमों को इस्लाम अपने दामन में, अपने आगोश में लिया। तो बहरहाल इस तरह हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कुरान करीम की, इस्लाम की हिफाजत करने वाला अल्लाह रब्बुल आलमीन है। तो अल्लाह के फजल व करम से अल्लाह पाक इस जो है मुकद्दस सरजमीन पर आज हमको यहाँ पर लेके आया है, उम्रे के जो है ना से, उम्रे की सआदत के मौके से अल्लाह ताला हरम की जो है ना ज़्यारत करने का जो है मौका मिला, कि क्योंकि इस घर की जो ज़्यारत करते हैं वो बहुत ही मतबरक और मुबारक हैं। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो उम्रा और जो है ना हज करते हैं वो जो है हज तो फ़र्ज़ है, लेकिन उम्रा जो सुन्नत है हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और बहुत बड़े जो है ना इसके फ़ज़ाइल हैं उम्रे के और हज हज के। तो बहरहाल दुनिया का ये वाहिद मरकज़ है जहाँ से सारी दुनिया जो है ना इकट्ठा होती है, यहाँ पर आकर जमा होती है, और फ़िरकाबाजी और सारे जो है इख्तलाफात कंधे से कंधा लगा कर हर मुसलमान भाई भाई की तरह जो है एक दूसरे से जो है जुड़े हुए नज़र आते हैं। तो बहरहाल हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जो ना ऐसा एहसान है, एहसान अजीम है कि सारी दुनिया के इंसानों को एक सफ में खड़ा कर दिए, एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद अयास, ना कोई बंदा रहा और ना कोई बंदा नवाज। यानी अगर वह दुनिया का शहंशाह भी है तो उसी सफ में खड़े होकर, जहाँ पर जगह मिली वहाँ पर खड़े होकर नमाज पढ़ रहे हैं। एक गरीब है, मिट्टी खोदने वाला है, खेत में जो है ना मजदूरी करने वाला है, तो भी वो जो है हरम शरीफ में एक ही सफ में खड़ा हुआ है, बादशाह के बाजू खड़ा हुआ है। बादशाह को ये हिम्मत नहीं कि तू जो ना मेरे बाजू क्यों खड़ा हुआ है। तो ये ऐसी तौहीद हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया की कायम करे। बहरहाल इस घर की बहुत बड़ी अजमत है, बहुत बड़ी जो है ना इसकी सआदत है, और इसके साथ साथ जो है मुसलमानों की भी अल्लाह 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 के पास बहुत बड़ी अजमत है, क्योंकि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो वजूद है वो काबतुल्लाह से बढ़कर है आपका वजूद। इसलिए खुद हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ऐ काबा तू बाज़मत है लेकिन एक मोमिन की अजमत तुझसे बढ़कर है। मौलाना रूम फरमाते हैं, काबा बुनगाह खलील आज़रस, दिल गुजरगाह जलील अकबरस, असद हज़ार काबा एक दिल बहतरस, दिल बदस्तावर के हज अकबरस। काबा बुनगाह खलील आज़रस, काबा जो है खलीलुल्लाह हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह की बुनियाद गाह है, आप तामिर किए उसको जो है दोबारा तामिर किए गए, और दिल गुजरगाह है जलील अकबरस, दिल जो है वो अल्लाह की गुजरगाह है, अल्लाह जो है ना बैठने की जगह। अगर दिल हमारे हाथ में आए तो वो जो है हज अकबर है। तो इससे मुराद ये है कि जिस तरह अल्लाह ताला को जो है काबे की गीरत है, मोमिन की भी अल्लाह ताला को उससे बड़ी गीरत है। और हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, क्योंकि हमारे हैदराबाद के एक बहुत बड़े शायर मौलाना गदर रेजी साहब, आप जो है अशार में बयान फरमाएं, काबे की जो हुरमत है, तैबा की जो अजमत है, सरकार दो आलम के ख़दमों की बदौलत है। आप जो है इसको जो है बुतों से पाक किए, हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबतुल्लाह को जो है जो यहाँ से बुत परिस से शिर्क से और तमाम जो है ना ऐसे बुराइयों से पाक करके मसल्ला बिछाए, तमाम दुनिया के इंसानों की इबादतगाह जो है ना मुकर्रर किए। तो बहरहाल ये अल्लाह ताला को हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गिरत काबतुल्लाह से ज़्यादा है। इससे जो है अल्लाह ताला तस्वीर देकर, तमसील देकर, मिसाल देकर बयान फरमा रहा है कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक जो है ना मिट्टी और पत्थर से बनी हुई इमारत को मैं जो है ना टूटने नहीं देता, इतनी जो है ना गीरत मेरे अंदर है, तो आपके वजूद को कैसे ये लोग कत्ल कर सकते हैं, आपके दीन को कैसे ये लोग मिटा सकते हैं, और आपका दीन जो है ना कैसे दुनिया में नाकाम हो सकता है, आपका दीन गालिब होते रहेगा, आपके दिल को जो है ना युरीदुन अलियतफी नूरल्लाहि बिअफवाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलव करिहल काफिरून, के जो है अल्लाह ताला युरीदुन अलियतफी नूरल्लाह
वो चाहते हैं, काफिर ये चाहते हैं कि अल्लाह के नूर को अपने फूकों से बुझाए। फूकों से बुझाने का मतलब यह है कि वो लोग जो है ऐसे मशवरे करके हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने का मनसबा रखते थे। अल्लाह का नूर जो है दर हकीकत वो हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद अकदस है, क्योंकि अल्लाह नूर समावाति वल अर्ज, अल्लाह ज़मीन और आसमान का नूर है। तो हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूरुन अला नूर है। आप भी जो है कद जाकुम मिनल्लाहि नूरुन व किताबुम मुबीन, कुरान पाक में आता है कि अल्लाह ताला तुम्हारे पास किताब मुबीन और नूर को भेजा। वो नूर को भेजने से मुराद क्या है? वह नूर हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और खुद हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अना मिन नूरुल्लाहि व कुल्लु शैइ मिन नूरी, मैं अल्लाह के नूर से हूँ और सारी कायनात मेरे नूर से। अव्वल मा खलकल्लाहु नूरी, सबसे पहले अल्लाह ने मेरे नूर को पैदा किया। यानी हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर है, अल्लाह का नूर बनकर आए। तो इस नूर को जो है कितने ही काफिर मशवरे करे, इस नूर को कोई मिटा नहीं सकते। तो अमल में देखे कि हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का और तनहा थे और काफिरों के हाथ में हुकूमत थी और ताकत थी, हथियार थे, फौज थे, उसके बावजूद भी जो है वो लोग हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुछ नहीं बिगाड़ सके, आपको कत्ल नहीं कर सके, आप कामयाब हुए। तो चलता फिरता अल्लाह का अगर बैतुल्ला, अल्लाह का अगर घर है, तो वह हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद अक़दस है। उसको जो है दिखाने के लिए क़िबले को अहले नज़र क़िबला नुमा कहते हैं। क़िबला असल में जो है क़िबला नुमा है, यानी असल क़िबला हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत को दिखाने के लिए एक यहाँ पर अल्लाह ताला बैतुल्ला को क़ायम किया है रूए ज़मीन पर, कि एक घर को कोई दुनिया की सुपर पावर ताकत जो मिटा नहीं सकती, तो इस्लाम को क्या मिटा सकती है, कुरान को क्या मिटा सकती है, हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत को क्या मिटा सकती है। बरफ़ाना का ज़िक्र, अल्लाह ताला आपके ज़िक्र को जो है वह बुलंद किया है। बहरहाल आज मुसलमान बजाय ये जो है ना मादी हुकूमतों से घबराने के, अल्लाह पर ईमान कामिल रखे और अल्लाह की ज़ात पर जो है ना यकीन रखे कि अल्लाह जो है ना हमारे दीन को, हमारे इस्लाम को, कुरान को दुनिया में गालिब करने वाला है और इस दीन के मुबल्लिग़ बन जाए, इस दीन के दाई बन जाए, इस दीन को पहुँचाने वाले बन जाए, तो अल्लाह ताला ज़रूर जो है उनकी भी हिफाजत करेगा और जो है उनको भी जो है अल्लाह ताला मुबारक घर की जो है तरह जो है उनके वजूद को भी जो है दुनिया के अंदर इज़्ज़त बख्शेगा, इज़्ज़त और आबरू बख्शेगा। तो बहरहाल हम तमाम यहाँ पर मक्कतुल मुकर्रमा में यहाँ पर आए हैं, तो अल्लाह ताला हमारी हाज़िरी को कबूल फरमाए और हमें से अल्लाह ताला दीन की खिदमत ले और तमाम दुनिया में इस्लाम का बोलबाला करे और दुश्मनान जो इस्लाम है, जिस तरह अल्लाह ताला काबे के दुश्मनों को नेस्त नाबूद किया, इसी तरह इस्लाम के दुश्मनों को, हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मनों को नेस्त नाबूद करे और इस्लाम को सारी दुनिया में गालिब करे और हमसे अल्लाह ताला हर वक्त जो है ना जान से, माल से, हर हैसियत से उसके दीन की, हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैगाम की दुनिया में आम करने की अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए। بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين